बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज रात और कल हफ्ता के रोज़ मुल्क भर का मौसम कैसा रहेगा और बारिशों के हवाले से ताज़ा तरीन अपडेट क्या है, रिपोर्ट के साथ हाजिर हूँ। व्यूअर्स, मौसम की दुनिया से बाखबर रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें। बहुत शुक्रिया। ताज़ा तरीन अपडेट के मुताबिक पिछले 24 घंटों से मुल्क के बेशतर इलाकों में बारिश का सिलसिला जारी है और आज रात और कल मजीद बारिश का इम्कान है। तफसीलात के मुताबिक अगले 24 घंटों के दौरान खैबर पख्तूनख्वा, इस्लामाबाद, बालाई और वस्ती पंजाब, गिलगित बल्तिस्तान और कश्मीर में अक्सर मकामात पर मजीद बारिश और पहाड़ों पर बर्फबारी का इम्कान है। इस दौरान चंद मकामात पर मूसलाधार बारिश भी मुतवक्के है। अगले 24 घंटों के दौरान सुबह पंजाब के इलाकों खिता पटोहार, खोशाब, हाफिजाबाद, गुजरांवाला, गुजरात, मंडी बहाउद्दीन, सियालकोट, नारोवाल, लाहौर, कसूर, गुजरांवाला, मियांवाली, फैसलाबाद, टोबा टेक सिंह, झंग, साहिवाल, ओकाड़ा समेत मुल्हिका इलाकों में तेज हवाओं और गरज चमक के साथ बारिश और चंद मकामात पर तेज बारिश के साथ यालाबारी का भी इम्कान है। इस दौरान बाज़ इलाकों में धुंध छाई रहने का भी इम्कान है। जिक्र सुबह बलूचिस्तान का, जहां बेशतर इलाकों में अगले 24 घंटों के दौरान मौसम खुश्क और मतला साफ रहने का इम्कान है, बारिश का इम्कान मौजूद नहीं। सुबह सिंध का जिक्र किया जाए, जहां अगले 24 घंटों के दौरान बेशतर इलाकों में मौसम खुश्क और सर्द रहेगा, बालाई इलाकों में धुंध छाई रहने का इम्कान है, जबकि सुबह खैबर पख्तूनख्वा के बेशतर इलाकों में मतलब जुज़वी तौर पर अबर आलूद रहने के अलावा दीर, चित्राल, सवात, कोहस्तान, बोनीर, मानसहरा, एबटाबाद, पिशावर, शांगला, मर्दान, बाजोड़, वजीरस्तान, बन्नू, डेरा इस्माइल खान, लकी मरवत, कोहाट, करक, मालाकंड, खैबर और करम में मजीद बारिश का इम्कान है। इस दौरान पहाड़ों पर शदीद बर्फबारी भी मुतवक्के है। कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान समेत इस्लामाबाद और मुल्हिका इलाकों में बर्फबारी और बारिश का सिलसिला अगले 24 घंटों के दौरान भी जारी रहेगा। अपने इलाके के मौसम से बाखबर रहने के लिए शहर का नाम कमेंट कीजिए। हाजिर होंगे नई रिपोर्ट के साथ। अल्लाह हाफिज।